ಅಂಗಡಿಗೆ ಬೆಂಕಿ ಇಟ್ಟು ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡಿದ ಸಂಘಟಕರು ನೈತಿಕ ಪೊಲೀಸ್ಗಿರಿ ತಡವಾಗಿ ಬೆಳಕಿಗೆ ಕಳೆದ ಒಂದು ತಿಂಗಳಿನಿಂದ ಬೆಳಗಾವಿ ನಗರ ಮತ್ತು ಜಿಲ್ಲೆ ಸುತ್ತಮುತ್ತ ನೈತಿಕ ಪೊಲೀಸ್ಗಿರಿ ಪ್ರಕರಣಗಳು ವರದಿಯಾಗುತ್ತಲೇ ಇವೆ ಕ್ರಮ ಕೈಗೊಳ್ಳಬೇಕಾದ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳು ಒಂದು ಕಣ್ಣಿಗೆ ಸುಣ್ಣ ಇನ್ನೊಂದು ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬೆಣ್ಣೆ ಎನ್ನುವಂತೆ ವರ್ತಿಸುತ್ತಿರುವುದು ಕೂಡ ಕಂಡುಬರುತ್ತಿದೆ ಬೆಳಗಾವಿ ನಗರದ ಹೊರವಲಯದ ಯವನಾಪುರ ಗ್ರಾಮದಲ್ಲಿ ದಸರಾ ಹಬ್ಬದ ಮೊದಲ ದಿನ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಡೆಯುತ್ತಿತ್ತು ರಾಜಕೀಯ ಗಣ್ಯರು ಸೇರಿದಂತೆ ಗ್ರಾಮಸ್ಥರು ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಹಬ್ಬ ಮಾಡುವಾಗ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯಕ್ಕೆ ಸೇರಿದ ವ್ಯಕ್ತಿಯ ಚಿಕನ್ ಅಂಗಡಿ ಓಪನ್ ಇದೆ ಎನ್ನುವ ಕಾರಣಕ್ಕೆ ಗಲಾಟೆ ಶುರುವಾಗಿ ಚಿಕನ್ ಅಂಗಡಿಯಲ್ಲಿ ಮಾಡುವ ಹುಡುಗ ಮತ್ತು ಮಾಲೀಕ ಹಸನ ಸಾಬ್ ಮೇಲೆ ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡಿ ಅಂಗಡಿಯ ಬ್ಯಾನರ್ ಹರಿದು ಬೆಂಕಿ ಹಚ್ಚಿ ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ತಮ್ಮ ಭಾವನೆಗಳಿಗೆ ಧಕ್ಕೆ ಉಂಟಾಗಿದೆ ಪ್ರಸಾದ ಹಂಚು ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಇವರು ಮಾಂಸ ಮಾರಾಟ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ನಾವು ಮುಂಚಿತವಾಗಿ ಇವರಿಗೆ ಅಂಗಡಿ ಓಪನ್ ಮಾಡದಂತೆ ತಿಳಿಸಿದ್ದೆವು ಆದರೆ ಇವರು ಉಲ್ಲಂಘನೆ ಮಾಡಿರುವುದರಿಂದ ಇವರಿಗೆ ಬುದ್ಧಿ ಕಲಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ ಸರ್ಕಾರ ಕೂಡ ಇವರ ಮೇಲೆ ಕ್ರಮ ಕೈಗೊಳ್ಳಬೇಕು ಎಂದು ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡಿ ಮಾಲೀಕನ ಮೇಲೆ ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಅಲ್ಲದೆ ಅಂಗಡಿಯನ್ನು ಧ್ವಂಸ ಮಾಡಿ ಬ್ಯಾನರ್ ಹರಿದು ಬೆಂಕಿಯನ್ನು ಕೂಡ ಹಚ್ಚಲಾಗಿದೆ ಈ ಬಗ್ಗೆ ಹಸನ್ ಸಾಬ್ ಹೇಳಿಕೆ ಪಡೆದಾಗ ನಮ್ಮ ಅಂಗಡಿ ಹೊರತುಪಡಿಸಿ ಇತರೆ ಮೂರು ಮರಾಠಿ ಜನರ ಅಂಗಡಿಗಳು ಕೂಡ ಓಪನ್ ಇದ್ದವು ಅವುಗಳನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ನಮ್ಮನ್ನ ಟಾರ್ಗೆಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಲ್ಲದೆ ಘಟನೆ ನಂತರ ನಾನು ಸಾಕಷ್ಟು ಬಾರಿ ಕ್ಷಮಾಪಣೆ ಕೇಳಿದ್ದೇನೆ ಆದರೆ ಉದ್ದೇಶಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ನನ್ನ ಅಂಗಡಿಯನ್ನು ಬಂದ್ ಬಾಣಿಸಿ ನನ್ನನ್ನು ಊರಿನಿಂದ ಓಡಿಸಬೇಕು ಅಂತ ಕೆಲವರು ಬೆದರಿಕೆ ಹಾಕ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ನಾನಿರುವ ಮನೆ ಹಾಗೂ ಅಂಗಡಿ ಮಾಲೀಕರಿಗೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಿಡಿಸುವಂತೆ ಒತ್ತಾಯ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಎಂದು ಹೇಳಿಕೆ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ ಇದು ಘಟನೆ ನಡೆದ ಮೇಲೆ ಸ್ಥಳೀಯ ಮಾಳಮಾರುತಿ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣೆಗೆ ದೂರು ನೀಡಲು ಹೋಗಿದ್ದಾಗ ಪೊಲೀಸರು ದೂರು ಸ್ವೀಕರಿಸಿಲ್ಲ ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡಿದ ಯುವಕರನ್ನ ಕರೆಸಿ ರಾಜಿ ಮಾಡಿಸಿ ಕಳುಹಿಸಿದ್ದಾರೆ ಪೊಲೀಸರು ರಾಜಿ ಮಾಡಿದ ನಂತರವೂ ಲಿಂಗಪ್ಪ ಎನ್ನುವ ವ್ಯಕ್ತಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಬೆದರಿಸುತ್ತಿದ್ದು ಬುರ್ಕಾ ಎಳೆದು ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಅವಮಾನ ಮಾಡಿದ್ದಾನೆ ಅಲ್ಲದೆ 1 ಲಕ್ಷ ಹಣವನ್ನು ದಂಡವಾಗಿ ನೀಡಬೇಕು ಇಲ್ಲವಾದ್ರೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ ಎಂದು ಧಮಕಿ ಹಾಕುತ್ತಿದ್ದಾನೆ ಎಂದು ಹಸನ್ ಸಾಬ್ನ ಪತ್ನಿ ಆರೋಪಿಸಿದ್ದಾಳೆ ಇನ್ನು ಮಾಳಮಾರುತಿ ಪೊಲೀಸರು ರಾಜಸಂಧಾನ ಮಾಡಿರುವುದನ್ನು ಸಮರ್ಥಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದು ಕೇಸ್ ದಾಖಲಿಸದೆ ಮುಂದೆ ಇಂತಹದೇ ಘಟನೆಗಳು ಮರುಕಳಿಸುವ ಸಾಧ್ಯತೆ ಇದೆ ಹೀಗಾಗಿ ಗ್ರಾಮಸ್ಥರ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ರಾಜಿ ಮಾಡಿಸಲಾಗಿದೆ ಎಂದಿದ್ದಾರೆ ಸದ್ಯ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಕಾಣಿಸಿಕೊಂಡಿರುವ ಹಾಗೂ ನೈತಿಕ ಪೊಲೀಸ್ ಗಿರಿಯನ್ನು ನಡೆಸಿರುವ ಸಂದೀಪ್ ಕಪಿಲ್ ಮಯೂರ್ ಹರೀಶ್ ಲಿಂಗಪ್ಪ ರಮೇಶ್ ಶಂಕರ್ ಹಾಗೂ ಇತರ ಜನರ ಮೇಲೆ ಪೊಲೀಸರು ಕ್ರಮ ಕೈಗೊಳ್ಳದೇ ಇರುವುದು ಅನುಮಾನಕ್ಕೆ ಕಾರಣವಾಗಿದೆ ಇನ್ನು ಬೆಂಕಿ ಹಚ್ಚಿರುವ ಈ ದಂಗೆಕೋರರು ನಾಳೆ ಪ್ರಾಣಹಾನಿ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಹೊಣೆ ಯಾರು ಎನ್ನುವುದಕ್ಕೂ ಇಲ್ಲಿ ಉತ್ತರವಿಲ್ಲ ಇನ್ನು ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡಿ ಹಾಕಿದ್ದ ಯುವಕರು ಸದ್ಯ ವಿಡಿಯೋ ವೈರಲ್ ಆಗುತ್ತಿದ್ದಂತೆ ಅವುಗಳನ್ನು ಡಿಲೀಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಭಯದ ವಾತಾವರಣದಲ್ಲಿ ಹಸನ್ ಸಾಬ್ ಕುಟುಂಬ ಇರುವ ಒಬ್ಬ ಮಗನನ್ನು ಕೂಡ ಸಂಬಂಧಿಕರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟು ಜೀವನ ಸಾಗಿಸುತ್ತಿದ್ದು ರಕ್ಷಣೆ ಬೇಕು ಪೊಲೀಸರಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಿದ್ದಾರೆ गुरुवार हमारा दुकान बंद थे जुम्मा के दिन दुकान चालू करे फर्स्ट स्टार्टिंग चवन का दुकान चालू है ताड़ो सूरज मटन दुकान चालू है फोर्थ तो सुगाना चिकन दुकान चालू है फिफ्थ तो मेरा दुकान चालू है चार के दुकान के बाद हमारा दुकान चले है हमारा दुकान चले 10:30-11 बजे के बाद आपको 11 बजे के बाद आपको हमारा को सर दुकान बंद करना बिल्कुल पड़े सर ठीक है सब बंद कर दिया बस बंद करो गए सब बंद करो गए सीधा उनको बोले उनको कीमत देखो बंद कर सो गए आपको फिर बाद में क्या बोले दुकान बंद करके फिर 4 बजे हम जाओ 2 बजे नमाज पढ़ो जाओ मंदिर में पूजा करते सब बिल के साथ सब्जी आए थे मीटिंग भी आता मीटिंग की वजह से जाकर मैं बात करके उनको खाना खा को उनको क्या है मीटिंग में सरा लेको आको भी घर पे आको घर में औरत को आराम नहीं आता मैं बिला कार्तिक को जाको आया सर हमारे लड़के को मैं बोला देखो सब तेरे दुकान दो को क्लीन करके दुकान बंद कर छोड़ेंगे कहना बोला सर बोले तो लड़के को क्या कर रहे लड़के को शटर बंद करे शटर ऊपर उठा को लड़के को मार लिया सर पूरा मार को सर मारे हो बाद में मुझे फोन लगाया सर तुम्हें आओ बोलकर बोलने मैं भी मेरा औरत आई सर आने का सर बाद में से भी क्या बोले सर ये नहीं हमें छोड़ देने चाहिए एक तो बोले तो समझता नहीं का ये नहीं समझता देखो सर हमें क्लीन करने का है कहीं को ये करे हमें छोड़ने वाले नहीं बोल जाने नहीं सर क्या मिंजिल मारे सर मिंजिल मारे सर और एक बार सर बोल को कर को ताकत कर को फिर गए सर एक काटा उठा ले को गए सर पूरा मेरे को डब्बे पेटी के अंदर का पैसा भी आता सर उसमें पैसे भी लिए सर सर यहाँ को भी संभाले सर पिंजरा भी तोड़े सर बाद में ऊपर के बोरा में तोड़े सर बोरा तोड़ को भी हमारे को सामने सर जलाए सर हमारा इधर राज बोलता हूँ पहला इन्हें उन्होंने हम ना क्या बोले हमें उनके पास माफी मांगने लगे इनको मैं
चालीस पचास जने क्या हुआ है मारने मारने, हमें बोली देखो मेरे आदमी की तबीयत ठीक नहीं है, उनको क्या हुआ तो क्या करना, वाह हमारी गलती हुई, हमें माफ करो, जाओ को हमें रमेश सर ने बोले, वो रमेश पाटिल सर ने बाद में क्या हुआ इन्हें वापस आए घर को, मुझे देखो धमकी दे रहे सर वो, बाद में हमें क्या करें घर को, घर आने के बाद में से इन्होंने फिर मेरा काटा मंगले तो ले, अभी उन्होंने गुस्सा उतार लिया उनका खत्म हुआ, उनको इन्होंने जाने के बाद में वो शंकर मीटिंग के पास गए थे कमेटी के पास, वहां से आज दुकान पर जल्दी को बुला को इनको पहला अच्छी तरह से बात करे, बात करको सब छोराना को बुला को वो वीडियो बने इनका, उसके अंदर सोरल मटन शॉप वाले का भी नाम बोले हो ना, मगर उन्होंने उनको दबाए और क्या करे इसके बाद में एक लाख रुपए माला को टचर बाद में मेरा घर का माला को भी मैं भी बड़ेगा करे सर, मेरा भी खुद का ये नहीं सर, मेरे को अभी 14 साल से सर 14 साल से दुकान अभी तक लपड़ा नहीं सर, उनकी बात चला लेको चल रहे थे सर, अभी तक हमारे को टचर कर ले, टचर कर लेगा तो क्या करे सर, हमारे जोरों बच्चे करने वाले सर, माफी भी मांग लेगा सर, सब सर है अभी सेटलमेंट बुला कोई नहीं, और बड़े लोगों से अपील करे, तुमने देखे ना वीडियो, बड़े लोगों से अपील करे बाद में बड़े लोगों को परमिशन दे, उन्होंने हमारे आदमी का दुकान तोड़ो और जलाओ और उसकी जोरों को जला दो, उसके बेटे को बड़े लोगों ने मालूम नहीं उन्होंने उसके अंदर बोल रहे, तो हमने पेशा किसका है, मैं सब दे दू तुम ना सबूत कौन बड़े सर के पास गया सर, हमें पूरा सामान बेचे से है, हमने क्या एक्शन दिए नहीं, क्या बोले उनको सबको बुला को हमें सेटलमेंट करे सो है, और तुमने क्या भी हाथ में लगाते, तुमने क्या भी नहीं बोलते, और हमें बोले सर हमारा दुकान है ना, हमारा दुकान खाली करा तुम गांव खाली करा, तो बोलने में लोग क्या भी करे तो मैं देख लेती हूँ सब, लेकिन तुम्हारे मालक के साथ तुम्हारा कैसा व्यवहार है तुम्हें वो देख लेना बोले, फिर बाद में यहाँ आए तक मालक को शिका को बहुत पूरा हमारा सब बर्बाद करे, हमारी जिंदगी खराब खराब करे, हमने सब लोगों के सामने जलील करे, हमें उनको क्या भी नहीं करे, माफी मांगे 10 टाइम माफी मांगे, तो अभी उनके पवा में सजदा करना के कैसा करने का बोलो, मीटिंग में बुलाते इनको एकलैंड को, और क्या बोलते ना तेरी औरत दुकान के पास आना नहीं, तेरी औरत को जलाने वाले है, तेरी औरत को करो गंदे गंदे गालियां, देखो तुम्हें वीडियो में गौर से सुनो, उन्होंने मेरे वास्ते कत्ता बुरा भला बोले, और मैं उनको है ना, और एक बाद में हमें चुप बैठे, हमने वीडियो के बारे में मालूम ही नहीं था सर, हमने मालूम नहीं करने में चुप बैठे, इसके बाद में उन्होंने क्या करे जब जब उनको ये मालूम हुआ तो सेटलमेंट हुआ तो हमें चुप छोड़े खामोश, उसके बाद में एक दिन वो लिंगप्पा आया, लिंगप्पा आको नहीं इनको धमकी देने चालू करा, एक बहुत दूसरे दिन फिर एक दिन हुआ कपिल शराब पी को फूल हमारे नीचे रहता है इधर, फूल शराब पी को आको उन्हें क्या बोला ए भाभी तुम बात करने का नहीं, बोला मैं चुप बैठी बुरका काटो नकाब काटो करके ऐसा आया, बाद में बोले छोड़ छोड़ भाभी को छोड़ बोले, वहीं उन्हें क्या बोला मुस्लिम की लड़की रही तो देखो मैं इसको शादी करके लेने वाला, बोला इन्हों हंसे इन्हों क्या बोले एक रुपये को हंसे, बाद में क्या बोला देखो भाभी तुमको तुम दुकान पर दादागिरी करने का नहीं, हसन को घर में बताओ और तुम आके काउंटर पर धंधा करो करके बोला, वन हमें वहां को भी चुप रही, उन्होंने हमारा दुकान छीन लेना चाहता है, हमारी रोजी रोटी छीन लेना चाहता है, नहीं कर रहे तो हमें उन्होंने बहुत मारामारी करने वाले हैं कहते, वो लड़के को बोले उनकी अम्मी को जाकर बोले तुम्हारे बेटे को भेजने का नहीं उसके दुकान को, नहीं तो तुम्हारा दुकान तुम्हारे बेटे को भी मार लेते हैं, और उन्होंने हमारे बच्चे की जान की धमकी दे रही, मेरे आदमी की जान की धमकी दे रही, मेरी जान की धमकी दे रही, हमें किसे बोलना हमारा साथ देने को, कनाडे भी उनके साथ बात करे, मीटिंग है आज शाम को, बोले आपको दादा हमारा साथ दे रही, अजब दादा हमने साथ दे रही, वहाँ के पंचा हमने साथ दे रहे, कनाडा के उन्होंने बोले तो भी उनकी बात नहीं सुन रहे, कनाडा का क्या बोल रहे सर, एक तो आपको माफी मांग लेना बोले नहीं तो पूरी दुकान निकालना, तुम्हारा ये करने का नहीं कंप्लीट दिए सर, कच्चा पेपर करे सर, कच्चा पेपर करने के बाद में क्या बोले तो पीछे लो अभी सेटलमेंट करे, क्या भी करने को सामान लेकर चलो ये चलो बोल को भेजा सर, ठीक है सर बोल को मैं आए सर आने का सर, सेटलमेंट कर लो भी हमने की हरेसमेंट कर रहे हैं, हमने की सता रहे हमारी क्या गलती है, उन्होंने हमारा वीडियो डाल को हमने जलील की करे, उन्होंने वीडियो डाले नहीं सोचे उन्होंने मेरे बच्चे के फ्यूचर के बारे में, मेरा बच्चा यहाँ बेंसन स्कूल को जाता है, उन्होंने मेरे बच्चे का नहीं सोचा, और सब संदीप हुमेर रसूल रसूल क्या करें मालूम है कि तुमने अब भी उन्होंने कल एक लड़का हमारे दुकान में काम करता सो बच्चा आया था उन्हें गोश्त का था सो फोटो लेको वो किसे भेजे वो मैडम को भेजे, फिर अब भी वो लड़के हैं उनके दुकान में
उनके दुकान में दो लड़के इधर एक इधर एक छोटी उम्र के बच्चों को इन्हें काम को रख लेते हैं, बोल को हमारा बहुत साजिश कर रहे हैं और क्या करना बोलो, हमें क्या कर सकते हैं, हमें तुम्हारे पास रिक्वेस्ट कर रहे हैं हमारे जानो माल की हिफाजत करो, तुम्हें कैसा करते हैं।